तो क्या कभी आपने इस तरीके से बर्ड के झुंड को देखा है जो इस तरीके से गैदर हो चुके हैं? ऐसा लग रहा है कि वहाँ पे कैटरपिलर है। जी हाँ, इस बर्ड को कहते हैं बी ईटर्स और इस तरीके से अलाइंड होते हैं जो कि ब्यूटीफुली बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और देखने में अगर आप उसको दूर से देखोगे तो आपको लगेगा कि एक कैटरपिलर है जो कि कीड़ा होता है बड़ा सा, जिसके बहुत सारे पैर होते हैं, उसको कैटरपिलर कहा जाता है। उसी तरीके से दिखते हैं, बट ये लिटरली देखा जाए रियलिटी में ये बर्ड का गैदरिंग है जो कि इस तरीके से परफेक्टली वो एक साथ बैठते हैं, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। वीडियो को लाइक करो और ऐसे फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।